Hello students, so today we are going to start with a new topic, that is order Diptera. So as you can see the pictures, these are very familiar insects which are included in order Diptera. As you can see, the mosquito is there and you can see a fly is there. So order Diptera or Diptera, it includes flies, gnats, mosquitoes, and di means two. So basically this is a very important identification point of this order, that means any insect which has two wings is actually a dipteran. It is a fly. So what is a true fly? A true fly is a fly which has only two wings, that is a pair of a four wing. So that means there is a modification of the hind wing. We will see it in the next slides, what is this modification. So the wings that you can see, they are the four wings and they are totally membranous wings, right? And this is a figure of a mosquito you can see. So what is the habitat? Members of this order, whether it is insect, whether it is a mosquito or a fly or a gnat, any kind of fly, any insect which is found in this order, they are found in almost all types of terrestrial and freshwater habitats. They are found in the forests and along the margins of water bodies, having the greatest diversity of the species. That means they need water somewhere in their life cycle, not to complete their life cycle but to maintain their life cycle. So what are the characteristics of this order? This is one of the largest insect of order in the world, and it includes, as you have seen, mosquitoes, midges, sand flies, house flies and blowflies. So many of the species of Diptera of this order are very important because they play important role in disease transmission, as we know about the mosquito that spread malaria in many underdeveloped countries. So I was telling about the unique feature about the Diptera order. So they are the haltiers, very important haltiers. Insects with halt ears, they are what? They are all the insects which are found in Diptera, that is house flies, mosquitoes, gnats and crane flies, any kind of true fly. So what are halt ears? See, you can see the hind wing has been modified into a small club-like structure which is known as the halt ear. So just like we had Hemelytra in Hemiptera, we had Elytra in Coleoptera, we had Tegmina in Orthoptera, we have scales in Lepidoptera, so we have halt ears in order Diptera. So see, this is a zoom figure, this is an halt ear, and this is again a more magnification view of this halt ear. We used to dissect this halt ear and make a slide of this halt ear in our laboratories when we used to study in MSc. So what are these halt ears? What are the function of the halt ears? These are very important questions. They help in the balancing and improvement of flight when an insect is in the flight's aerobatics conditions. They provide rapid feedback to the muscles. Muscles are there, the thoracic muscles. They basically help in the steering, just like जिस तरीके से गाड़ी में steering काम करता है कि कैसे direction change करनी है, और direction change करते करते speed को भी maintain रखना है, और speed को अगर mosquito speed से move कर रहा है और एकदम से उसने turn लेना है तो वो stabilize रहे, तो ये stabilization भी किसने देनी है, उसका head जो है वो stable रहे, वो tilt ना कर जाए, तो ये stabilization भी halt ear ने करनी है. तो balancing, improvement of flight and to help stabilize the head during the flight, these are the important functions of the order, because they are very powerful flyers. As you have seen, it is not easy to catch the house fly or mosquito. Then I have already told you they have one pair of membranous wing, totally membranous. Hind wings are reduced, they are reduced to a club like structure, which I have told you halt ears, they are stabilizers. During the flight they take their function. And next we come to the mouth parts. So they have the sucking mouth parts basically, and some of the dipterans are also adapted for piercing. As we know, the mosquito what does it do? It pierces our skin and then suck the blood. So it has piercing sucking type of mouth parts, whereas housefly, it doesn't bite, right? So it has only different types of mouth parts. We have large compound eyes, as you can see the very large compound and very prominent. It has compound eyes and antennae. As compared to previous orders, here the antennae are very short and simple. So I will tell you in the next slides how the different types of antennae are present in the order Diptera. In mosquitoes they are of different types, and in housefly they are of different types. Next we come to the again. This is a slide. I have talked about the function of the halt ear. So it is just the same thing, that the control of flies is under the control of halt ears. So when the halt ear, it bends. जब ये झुकता है फ्लाइट के टाइम पे, तो फ्लाई या मॉस्किटो जो है वो अपनी स्पीड को
चेंज कर सकती है और डायरेक्शन को भी इस तरीके से मेंटेन रखती है कि उसका हेड जो है वो टिल्ट नहीं करता और इंसेक्ट गिरता नहीं है और एक एरोबेटिक्स मोशन जो है उसका वो बना रहता है. देन इज द लाइफ साइकिल ऑफ अ डिप्टरा. नाउ डिप्टरा इज एन एंडोटेरिकोट. एंडोटेरिकोट मीन्स द विंग्स दे डेवलप एक्सटर्नली राइट. एंड एंडोटेरिकोट दे ऑल हैव मैक्सिमम ऑफ देम दे हैव द कंप्लीट लाइफ साइकिल. कंप्लीट मीन्स दैट द एग लार्वा pupa and adult. So flies have a complete life cycle. They will mate when they are flying. So eggs, for example, if we take the example of housefly, eggs usually they are laid into these onto the substrate or jahan pe food source hoga, jaise koi rotten vegetable ho gayi, koi dung ho gaya, koi fungi ho gaya, rotten cheez ho gayi, to flies wahan jaake apne egg ko lay karengi jahan pe uske aas pass food source ho, ताकि जब एग में से लार्वा निकलेगा तो उसके पास खाना जो होगा वो प्रॉपर होगा ताकि वो वहाँ पे डेवलपमेंट कर सके, लार्वा स्टेजेस में मेटामॉर्फोसाइज कर सके और प्यूपेट कर सके वहीं पे ही. जहाँ पे एग ले किए जाते हैं वहीं पे ही प्यूपेशन होती है. अब चाहे वो सॉइल हो, चाहे वो ऑर्गेनिक मैटर हो, वाटर, प्लांट टिश्यू, एनिमल टिश्यू, एनीथिंग. तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्पेसिफिक चीज़ हो जाती है कि एग वहीं ले किए जाते हैं जहाँ पे कि उसके आसपास लार्वो को डेवलपमेंट करने के लिए फूड सोर्स होना चाहिए. सो ये लाइफ साइकिल, अगर मैं आपको पूछती हूँ कि व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ कंप्लीट लाइफ साइकिल, तो कंप्लीट का मतलब क्या होगा हमारे पास इसमें, तो कंप्लीट का मतलब है कि एडल्ट, एडल्ट ने एग ले किए, एग से लार्वा L1, L2, L3 एंड फाइनली प्यूपा एंड फाइनली एडल्ट. ये जो आपको लाइफ साइकिल दिख रहा है ये ब्लो फ्लाई का दिख रहा है और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग फ्लाई होती है. इसकी स्टोरी में आपको बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है जो मैं आपको जब हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे उस टाइम पे बताऊंगी. तो नॉर्मली किसी भी फ्लाई का या किसी भी डिप्टरन का लाइफ साइकिल ऐसा ही चलेगा, एग, लार्वा, प्यूपा एंड एडल्ट. तो अब इसके लार्वा को हम क्या बोलते हैं, मैगट्स बोलते हैं. मैगट्स कोलियोप्टरा के लार्वा को हम बोलते हैं ग्रब्स, डिप्टरा के लार्वा को हम बोलते हैं मैगट्स और लेपिडोप्टरा के लार्वा को हम बोलते हैं कैटरपिलर्स. सो ये बहुत तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको एज एन एंटोमोलॉजिस्ट बहुत इंपॉर्टेंटली पता होनी चाहिए. वॉट आर मैगट्स? दे आर दी लार्वा, दे आर दी लार्वे ऑफ ऑर्डर डिप्टरन्स राइट. सो लार्वा मैगट्स को हमेशा क्या चाहिए होगा, एक्वाटिक या सेमी एक्वाटिक एनवायरनमेंट चाहिए होगी ताकि उनको अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट करना है. ड्राई एनवायरनमेंट में वो कंप्लीट नहीं कर पाएंगे. नेक्स्ट आता है फीडिंग. अब ये जो फ्लाइज होती हैं, अब जैसे हाउस फ्लाई को अगर आप अपने दिमाग में लो, चाहे मॉस्किटो को भी लो, तो बेसिकली ये किसको सक करती हैं, ये किसको इंजेस्ट करती हैं, खाती क्या, लिक्विड फूड्स को खाती हैं, क्योंकि इनके या तो पियर्सिंग माउथ पार्ट्स हैं या सकिंग है. सो अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रही हूँ मैं कि इनमें मोस्ट ऑफ द डिप्टरन्स में डाइजेशन पार्शियली एक्सटर्नल होती है. पार्शियली एक्सटर्नल का मतलब ये होगा कि अगर मैंने ग्लूकोज खाया है तो वो ग्लूकोज मेरे माउथ में गया है और मेरे माउथ में सलाइवरी एमाइलेज प्रोड्यूस हुआ, एमाइलेज ने उस पर एक्ट किया और उसके बाद जो है वो मेरे डाइजेस्टिव सिस्टम में गया और स्टमक और इंटेस्टाइन में जाके उसकी डाइजेशन कंप्लीट हुई. तो ये टाइप की डाइजेशन को हम क्या बोलेंगे, इंटरनल. ठीक है, अब हाउस फ्लाई क्या करती है, अगर आपने घर में कहीं पे बाहर चीनी रख दी, गुड़ रख दिया, मिठाई रख दी, तो उस पर हम कहते हैं मक्खियाँ आ जाती हैं. तो मक्खियाँ क्यों आती हैं, क्योंकि उन्होंने उस पर फीड करना है, वो उनका फूड है. तो आपने अगर चीनी के वहाँ पे क्रिस्टल्स पड़े हैं तो हाउस फ्लाई वहाँ पे आएगी तो अब वो चीनी का टुकड़ा वो एज सच डायरेक्टली नहीं खा सकती. वो सबसे पहले क्या करेगी, उस सॉलिड फूड को पहले लिक्विफाई करेगी. वो कैसे करेगी, अपने स्पॉन्जिंग माउथ पार्ट से वो सलाइवरी ग्लैंड्स के थ्रू उसके ऊपर लिक्विड पोर ऑन, अपने एंजाइम्स उस शुगर क्रिस्टल के ऊपर पोर ऑन करेगी एंड देन उसको लिक्विफाई करके एंड देन स्पॉन्ज, उसके माउथ पार्ट्स जो होते हैं वो स्पॉन्जिंग होते हैं, तो माउथ पार्ट्स को उसके ऊपर शुगर के ऊपर रखेगी क्योंकि वो लिक्विफाई हो चुका है एंड फाइनली वो स्पॉन्ज के थ्रू उसके अंदर चला जाएगा और बाकी डाइजेशन होगी उसकी बॉडी के अंदर. तो ये किस तरीके की होगी, पार्शली एक्सटर्नल, क्योंकि उसने कुछ डाइजेशन बाहर पहले ऑलरेडी कर लिया, उसने शुगर क्रिस्टल को पहले ही तोड़ लिया है बाहर एंड अब वो अंदर उसको लेके जाके लिक्विफाई करके उसको सॉफ्ट करके ले जाएगी. लेकिन जो मॉस्किटोज होते हैं, कुछ मार्च फ्लाइज होती हैं, वो हमारी स्किन में पियर्स करती हैं और उसके बाद वो प्रोबोसिस के थ्रू ब्लड को सक करके जो है फीड करती हैं. उसके बाद आप ये फिगर देख रहे हो, मैंने थोड़ा सा मैगट्स दिखाने की कोशिश करी है. ये मैगट्स होते हैं, अगर आप एज एन एंटोमोलॉजिस्ट आप देखोगे तो आप इसको पहचान लोगे. ठीक है, ये इसका हाइंड एंड है और यहाँ पे इसका दूसरा, ये आपको आइज दिख रही है यहाँ पे, ये रिड्यूस्ड हेड है, प्रॉपर हेड नहीं है और ये इसका बैक पोर्शन है.
अब आप इस मैगट को कैसे पहचानना होता है, ये लार्वा है, ये कॉमन फ्लाई रस को पहचानना कैसे है, बहुत सॉफ्ट बॉडीड होते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि इसमें कोई लेग नहीं दिख रही आपको। कैटरपिलर में आपको लेग्स दिखेंगी, ग्रब्स में आपको लेग्स दिखेंगी, लेकिन मैगट में आपको कोई लेग्स नहीं दिखेंगी, वॉर्म लाइक लगेंगे। इसका जो हेड होगा देखो वो बहुत रिड्यूस्ड है, आपको दो आईज दिख रही है बस। यहाँ पे हेड इतना रिड्यूस्ड होता है कि हेड अंदर बॉडी के अंदर चला जाता है ये अपने आपको बचाने के लिए। तो ये आपको दिखेंगे कहाँ पे नॉर्मली, मैंने आपको पहले भी बताया, जैसे कि रॉटिंग कोई भी फ्लैश हो गया, मीट शॉप्स पे आपको दिख सकते हैं ये, जहाँ पे कोई फ्लैश जो है वो सड़ रही है, कोई टिश्यू डेबरीज है, कोई डेड बॉडी है, तो डेड प्लांट टिश्यू डेड पड़ा है, तो वहाँ पे आपको ये मैगट्स जो है वो दिखेंगे बहुत इजीली। देन अब बात आती है स्पॉन्जिंग माउथ पार्ट्स की। मैंने आपको बताया कि स्पॉन्जिंग माउथ पार्ट्स का मतलब क्या है कि उस सॉलिड फूड को लिक्विफाई करना है, स्पॉन्ज बनाना है। तो ये बड़ा कॉमन है हाउस फ्लाई में, मक्खी जो हम बोलते हैं। तो क्या मॉडिफिकेशन होती है, तो जो लेबियम होता है इसका वो फ्लैशी लुक देता है और लेबियम के एंड में स्पॉन्ज की तरह एक स्ट्रक्चर बना होता है जिसको लबेला। तो लबेला इज अ मॉडिफिकेशन जो स्पॉन्ज की तरह काम करता है। और उसके अलावा माउथ पार्ट्स के आसपास हेयर्स लगे होंगे, हेयर्स का काम क्या होता है कि मॉइस्चर को रिटेन करके रखना ताकि वाटर लॉस जो है वो बॉडी से मिनिमम टू मिनिमम हो। तो ये इस तरीके का माउथ पार्ट का स्ट्रक्चर होता है। ये लबेलम है जो स्पॉन्ज की तरह काम करता है, लेबियम की ही मॉडिफिकेशन होती है। और बाकी ये आई है, एंटीना है, एंटीना भी आपको आगे दिखाऊंगी कि एरिस्ट्रेट डिफरेंट टाइप का एंटीना होता है। ये देखो ये स्पॉन्ज करके, ये स्पॉन्ज कर रही है यहाँ पे शुगर किसी भी क्रिस्टल को, लिक्विफाई करके इसको फीड करेगी, डायरेक्टली नहीं ले सकती। तो ये आपको अडल्ट्स दिखेंगी, ये देखो फ्लैश के ऊपर, ये आपको मैगट्स दिख रहे हैं यहाँ पे। तो इस तरीके के थोड़ा मॉइस्ट करके ही इसको फीड करते हैं ये। ये कुछ फैमिलीज के बारे में हम डिस्कस करते हैं डिप्रा की। तो डिप्टा की फैमिलीज के बारे में, जैसे क्यूलिसिडी आती है, क्यूलिसिडी में हमारे पास मॉस्किटोज आ जाते हैं, अनोफिलीज, क्यूलेक्स, एडीज। तो ये आपको तीनों दिख रहे हैं जैसे यहाँ पे। एंटीना सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पतला है ये देखो, सिलेंडर है लेकिन 14 टू 15 सेगमेंटेड होगा। अब ये मेल है क्योंकि इसमें देखो बहुत ज़्यादा फेदरी है ये, तो ईजिली आइडेंटिफाई होता है मेल मॉस्किटो है या फीमेल है। मेल में जो है ये बहुत प्लूमोस टाइप का होगा, बहुत फेदरी होता है, और थोड़ा कम जो है ये देखो यहाँ पे फेदरी आ रहा है, इसको हम बोलेंगे पाइलोस। सो क्लियर कट डिफ्रेंसिएशन हो सकती है मेल है या फीमेल है। तो माउथ पार्ट्स हमें पता है पियर्सिंग एंड सकिंग होंगे, ठीक है। और बॉडी बॉडी पे विंग्स पे जो है थोड़े थोड़े स्केल्स प्रेजेंट होंगे विंग मार्जिन के ऊपर क्यूलिसिडी में। देन आती है टैबनिडी। टैबनिडी का मतलब होता है टैबनस। टैबनस जो आती है वो हॉर्स फ्लाई होती है, ये आपको इस तरीके की, और किसी ने ग्रुप में भेजी भी थी आई थिंक इसी दिन। तो इसका एंटीना देखो कि किस तरीके का होता है, वहाँ पे प्लूमोज और पाइलोज था मॉस्किटो में, इसको बोलते हैं स्टाइलेट टाइप का। इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है सेगमेंटेड और स्टाइल्स इस तरीके से, शॉर्ट एंटीना होता है। अगेन ये फ्लाई के भी पियर्सिंग माउथ पार्ट्स होंगे, तो ये भी जब काटती है एनिमल्स को नॉर्मली काटती है तो पेनफुल बाइट करती है। और जब ये लिविंग होती है तो ये देखो आई के ऊपर पर्पल ग्रीनिश मार्क्स जो है इसके बहुत विजिबल होते हैं। तो दिस इज टैबनिडी हॉर्स फ्लाई। देन वी कम टू एसिलिडी। इसमें रॉबर फ्लाई आती है ये, इसमें भी एंटीना शॉर्ट एंड स्टाइलेट है। माउथ पार्ट्स जो है वो हॉर्नी प्रोबोसिस होता है, तो सकिंग करेगी। अब्डोमेन देखो बहुत स्लेंडर है इसका। नेक्स्ट आता है हमारे पास मसिडी। मसिडी मतलब हमारे पास इसमें आती है हाउस फ्लाई, जो हम नॉर्मली मक्खी बोलते हैं मस्का डोमेस्टिका। और यहाँ पे जो एंटीना होता है ये देखो, ये इसका एंटीना है, ये इसको बोलते हैं एरिस्ट्रेट एंटीना, बहुत प्रोमिनेंट है। और ये इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है, बेस हो गया और ये एरिस्ट्रा लगा होता है और एक स्पाइन निकलता है यहाँ से, एक ब्रिसल निकलता है यहाँ से। तो तीन सेगमेंटेड ही है, 1, 2 एंड 3। ये बेस हो गया, ये पेडिसल हो गया और ये इसकी एक सेगमेंट होगी। तो ये शॉर्ट एंटीने होते हैं। अब यहाँ पे माउथ पार्ट स्पॉन्जिंग आ जाएंगे, मैंने अभी आपको समझाया। और इसकी जो विंग मार्ज विंग वेनेशन हमें इतनी डिटेल में करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट आते हैं सिफ्रिडी। सिफ्रिडी में हमारे पास होवर फ्लाई आती है जो कि बिल्कुल मिमिक करती है बीज को, तो ये हनी बम्बल बीज वगैरह को करती है। तो अब आपको कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए, क्यों? क्योंकि अगर बम्बल भी है तो वो हाइमेनोप्टेरा है, बीज आर हाइमेनोप्टेरा, और उसमें चार विंग्स होंगे और जिसमें दो विंग्स आ गए तो वो डिप्टेरा होगी। तो वह क्लियर कट है कि बम्बल भी है या फिर डिप्टेरा है। एंटीना अगेन शॉर्ट है, एरिस्टेट है, और सकिंग प्रोबोसिस होगा इसका भी। देन टेफ्रिटिडी में हमारे पास फ्रूट फ्लाइज आ जाती हैं। फ्रूट फ्लाइज के नाम से पता लग रहा है जितनी भी कुकुरबिटेसी फैमिली होती है, जैसे घिया, टिंडे, तोरी, इसमें आ जाते हैं, वहाँ पे ये आपको नॉर्मली दिखती हैं। इनके मैगट्स आपको वहाँ दिखेंगे क्योंकि इनका लाइफ साइकिल उसी के आसपास चलता है, तो बड़ी इजीली पहचानी जाती है। एरिस्टेट इसके एंटीना है, कंपाउंड है, इस प्रॉपर है। एंड देन इसके मेम्ब्रेनस देखो कितने क्लियर इसके मेम्ब्रेनस विंग्स हैं। ये वेन जाती है जो फर्स्ट वाली जो है, ये यहाँ तक बहुत डार्क जाती है और फिर फेड हो जाती है। एंटीना एरिस्टेट है। ओविपॉजिटर देखो बहुत हॉर्नी है, स्पाइन दिख रहे हैं और थ्री सेगमेंटेड होगा।
देन वी हैव कैलिफोर्निडी, ये आपने यूजुअली बहुत देखी होगी, अब आप इसको पहचान पाओगे, ब्लो फ्लाई बोलते हैं इसको, कैलिफोरा, मेटेलिक ब्लू ग्रीन ब्लैकिश कलर की आपको चमकती हुई फ्लाई दिखेगी, ठीक है। अब ये मैं आपको बता रही थी, इसकी इंटरेस्टिंग स्टोरी मैं आपको फिर नेक्स्ट में बताऊंगी जब हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे, तो ये फोरेंसिक्स में काम आती है बहुत ज़्यादा। लास्टली हम आते हैं, वाई आर डिप्टेरा सो सक्सेसफुल इंसेक्ट्स, क्यों? सो व्हाट आर द फीचर्स ऑफ दिस ऑर्डर डिप्टेरा दैट हैज एनेबल्ड देम टू बिकम सो सक्सेसफुल ऑर्गेनिजम्स ऑन द अर्थ? सो बेसिकली बिकॉज दे हैव वेरी शॉर्ट लाइफ साइकिल, so they get enough time for selection, whether it is positive selection or negative selection, so that the selection can occur and the favorable conditions, they can choose the favorable conditions and evolution can take place. Second most important point, जो survival strategy difference का या किसी भी insect का, वो ये होता है कि ये इतने छोटे size के होते हैं फिर भी ये इतने, हम कह रहे हैं कि earth के ऊपर सबसे ज़्यादा organism diversity इनकी है, तो ऐसी क्या सर्वाइवल स्ट्रैटेजी होती है जिनकी वजह से ये अपने आप को मेंटेन कर पा रहे हैं, अपनी पॉपुलेशन को स्टेबिलिटी भी दे रहे हैं और मेंटेन भी कर पा रहे हैं? तो ये इसको बोलते हैं हाई रिप्रोडक्टिव एबिलिटी। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि इंसेक्ट्स में कैपेबिलिटी होती है, जो फीमेल्स होती हैं वो अराउंड 400, 500, 700, 800 एग्स जो हैं वो एक टाइम पे ले कर सकती हैं, और उनके कितने ब्रीडिंग सीजन्स होते हैं, तो एक फीमेल की बात कर रहे हैं, अगर एक एरिया के अंदर 50 फीमेल्स भी हैं तो आप खुद सोचो कि कितने एग्स आ जाएंगे। अब अगर 500 एग्स में से 300 एग, अगर हाइपोथेटिकली मैं बोलूँ कि मोर्टेलिटी भी हो गई, अगर वो डेड भी हो गए, फिर भी जो है उनके 200 एग्स जो है वो सेव हो गए हैं, और वो उस एग्स का मतलब उनके अंदर इतनी कैपेबिलिटी है, दे आर दी सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, और उनके अंदर इतनी मैच्योरिटी, इतनी उसमें पॉजिटिव सिलेक्शन है जिसकी वजह से वो अपनी पॉपुलेशन को आगे लेके जा सकते हैं। तो इसको हम आर स्ट्रेटजी भी बोलते हैं कि लार्ज वेरिएशन हो और एवोल्यूशन हो सके। तीसरा पॉइंट जो आता है कि डिफरेंस जो इंसेक्ट्स हैं, जो फ्लाइज हो गए, मॉस्किटोज हो गए, एक फूड चेन में ये इतने हैबिटेट्स में आपको मिलेंगे, इतने डाइवर्सिटी है इनकी, इतने हैबिटेट्स, इतने एनवायरनमेंट्स में आपको मिलते हैं कि इंटरेक्शन इनकी बाकी ऑर्गेनिजम्स पे बहुत ज़्यादा अच्छी होती है और बहुत ज़्यादा इंटरेक्टिव होती है। क्यों? उसकी वजह से, तो अगर इनको दिखता है कि सामने वाला भी मेरे कॉम्पिटिशन में इसी फूड सोर्स को ले रहा है, तो इनके अंदर इतनी कैपेबिलिटी है कि ये सुपर स्पेशलाइजेशन कर लेते हैं ताकि कंपटीशन को मिनिमाइज कर सके और इनका सर्वाइवल जो है वो इंक्रीज हो सके। और जो बार बार हमने हर एक फैमिली में डिस्कस की है, वो है कि है हमने माउथ पार्ट्स की डाइवर्सिटी। तो एक ऐसा ऑर्डर है जिनमें कि हमारे पास स्पॉन्जिंग माउथ पार्ट्स भी देखे हमने, पियर्सिंग भी देखी और सकिंग भी देखे। तो इस तरीके की डाइवर्सिटी जो है, जैसे लेपिडोप्टेरा में बटरफ्लाईज में सिर्फ साइफनिंग था, नेक्टर सक करना है, तो बाकी हेमिप्टा के अंदर हमने देखा कि पियर्सिंग एंड सकिंग होता है। लेकिन ये एक ऑर्डर है जिसमें कि माउथ पार्ट्स की भी डाइवर्सिटी है अकॉर्डिंग टू पर्टिकुलर एनवायरनमेंट, पर्टिकुलर फूड सोर्स, ताकि अगेन स्ट्रेटजी क्या है, सर्वाइव करने की। अगर इनमें से कोई भी चीज़ इनकी फेल हो जाती तो ये इस अर्थ पे सर्वाइव नहीं कर सकते थे और ये एक्सटिंक्ट हो चुके होते। सो दैट्स ऑल अबाउट द ऑर्डर डिप्टेरा। नेक्स्ट वी विल मीट इन द नेक्स्ट ऑर्डर, that is the last order, which is Lepidoptera.